तो ऐसा हमारे पास एक और आईफोन 15 आ चुका है। कंडीशन चेक करिए, ये चेक करिए, ये देखिए बड़ी बेहतरीन से तोड़ा गया है। मैं आपको इसको ओके करके दिखाता हूँ। रेडी हो चुका है, ये देखिए। ये आपका ब्लैक कलर का फ़ोन जो पहले था, और ये इसके फ्लैक्स कट रहे थे तो हमने फ्लैक्स वाली बॉडी डाली है। और जिन कस्टमर का फ़ोन था उन्हें पिंक कलर चाहिए था तो हमने पूरी पिंक कलर की बॉडी डाली है। फ़ोन पहले से भी स्मूथ चल रहा है, कोई दिक्कत नहीं है, कोई मैसेज नहीं है, प्रॉपर वो लोग के है।